अब एक बार इसका जो साउंड टेस्ट है वो भी करके देख लेते हैं, तो कितना लाउड जो है वो हमें यहाँ पे कीबोर्ड मिल रहा है वो आप चेक करिए। ओके सो मैं अगर आपको यहाँ पे बताऊं तो ये जैसे ब्लू स्विचेस होते हैं उस तरीके से लाउड नहीं है, बट हाँ ये जो रेड स्विचेस होते हैं उस तरीके से लाउड है। तो जिन लोगों को ज़्यादा खटर पटर वाली चीज़ें पसंद है, कई कीबोर्ड होते हैं बहुत ज़्यादा खटर पटर होते हैं भाई, उस तरीके का साउंड यहाँ पे नहीं मिला। बहुत ही साइलेंट, बहुत ही सोफिस्टिकेटेड साउंड हमें दिया गया, बट खटर पटर आपको मिल रही है, बट वो लाउडनेस जो है वो आपको यहाँ पे नहीं मिल रही।